हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए बहुत सारे मिनी टॉयज देखने जा रहे हैं। तो दोस्तों बने रहिए एंड तक। वीडियो में बहुत मज़ा है। और अगर आपने कहीं पर भी वीडियो को थोड़ा सा भी पॉज कर दिया तो आप बहुत सारे खिलौनों को खो दोगे। अगर आपको खिलौने चाहिए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में अपनी जगह का नाम बता देना, बस आपको खिलौने मिल जाएंगे। तो दोस्तों बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खिलौने देखने के लिए कुछ मिलता है कि नहीं, यहीं पर खिलौना की जहाँ पर एक प्लान क्रैश हुआ था खिलौना का, अभी हुआ था। तो ये देखिए दोस्तों जेसीबी, यहाँ पर जेसीबी किसी ने छपा दिया। चलो इसको रखने चले जाते हैं। ये इसमें रख देते हैं। चलो काउंट कर लिए हमने, इसको यहाँ पे रख देते हैं। रख दो इस यहाँ पे। आओ चलो दोस्तों, और बाकी के खिलौने देखने के लिए चलते हैं। आ जाओ, उसको ले आओ, उनमें खिलौना ले लेंगे बाकी का। चलो। और ओ भाई ये क्या है, ये एक ट्रैक्टर है गाइस, इसको यहाँ पर रख देते हैं और बाकी के देखने चलते हैं। ओ ये क्या है, मट्टी में दबा हुआ ट्रक मिल गया हमको, इसको भी वहीं पे रख देते हैं। हम आपको इनको देंगे और चलाकर भी बताएंगे, पर वीडियो को कहीं पर भी पहुँच मत करना। तो ये क्या है, मतलब दोस्तों आधा इसका सामान कहीं पर गुम हो गया है। चलो उनको उसको भी देख लेंगे। चलो। ओह चलो, उसका ये पीछे वाला मिल गया, देखो इसके पीछे ऐसे लगेगा, ये देख लो। और बाकी का देखने चलते हैं। ये ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर देख लो, ये ट्रैक्टर है एक। और इसको यहाँ पे लगाएंगे, देखो इसकी ट्रॉली है, ट्रैक्टर की ट्रॉली। और बाकी का देखने के लिए चलते हैं, देखते हैं कुछ मिलता है कि नहीं। कुछ भी नहीं मिल रहा है, परेशान हो गए देख कर। और देखते हैं पर, लेकिन आपके लिए तो देखना पड़ेगा। ओ ये क्या है, ट्रॉली गाइस, ट्रॉली मिल गई, देखो ट्रॉली है। इसका ट्रैक्टर देखना पड़ेगा, मतलब इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कोई ना कोई ट्रैक्टर है। ओ भाई ये देखो कितना बड़ा ट्रैक्टर मिला है हमको। हाँ, अगर आपको चाहिए ना ये, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यहाँ पर रख दीजिए, इसको यहाँ पर रख दे दिए और हम आपको इनको बताएंगे अब। राम राम बच्चों, ये देखिए कितने सारे खिलौने मिल गए हमको। ये सिर्फ आपके लिए, हमारे लिए नहीं दोस्तों। ये क्या है, ट्रैक्टर है जो चुटकियों से चलता है। बताऊँ कैसे चलता है, ये देखो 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 देखो, बताऊँ अभी तुमको। अभी इसकी आवाज़ बताऊँगा आपको, आवाज़ बताऊँगा इसकी। देखो आवाज़ भी देख लो कितनी अच्छी है इसकी, चलते समय इसकी आवाज़ कितनी अच्छी लगी आपको। अच्छी लगी तो कमेंट में बता देना। ये क्या है, ये भी ये जो चुटकियों से आगे पीछे चलती है। देखो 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 देखो, बताओ कितनी अच्छी है ना। इसको यहाँ पे लाइन से रख देते हैं और बाकी के दिखाते हैं आपको। ये क्या है, क्या है, ये ट्रक है ये। और इसको यहाँ पे रख देते हैं। और ये भी देखो ऐसे ही चलता है, देखो रिमोट कंट्रोल है सारे टॉयस, ऐसे ही नहीं है। और ये है, इस ट्रैक्टर का नाम मेरे को पता नहीं है, वैसे तो DI है, DI ब्लू कलर का ट्रैक्टर है। और ये टॉयस टूट गया है, इसलिए इसकी मेकिंग करवाने के लिए हम जाएंगे। इसको यहाँ पे रख देते हैं। इसको नहीं देंगे हम आपको, क्योंकि ये बहुत ख़राब है। और ये क्या है, ये है ट्रैक्टर। ये देखो दोस्तों कितना अच्छा ट्रैक्टर है, देखो देखो, ये भी रिमोट से चलता है। इसको यहाँ पे रख देते हैं। और ये ट्रॉली है, ट्रॉली मतलब दोस्तों कौन सी ट्रैक्टर की थी, इसकी ट्रैक्टर की ये ट्रॉली थी। इसको यहाँ पे लगा देते हैं और इसको भी ऐसे ही रख देते हैं। फिर रख दिए। चलो हम आपको इनकी एक क्लिप लेकर बताते हैं।